अगर आप एक नींबू को सिर्फ 20 सेकंड के लिए आग के ऊपर हल्का सा गर्म करके उसे बीच से काटकर उसका रस एक चम्मच में निकाल लें और उसमें थोड़ा सा अदरक का रस, एक चम्मच शहद और थोड़ा सा काला नमक ब्लैक सॉल्ट मिलाकर पी लें, तो यह पावरफुल मिक्सचर आपके शरीर में जाकर ऐसे काम करना शुरू करता है कि पुरानी से पुरानी खांसी और गले में जमा कफ को बाहर निकालने में मदद कर सकता है। खासकर ठंड के मौसम में ये सिंपल होम रेमेडी बहुत लोगों के लिए फायदेमंद हो सकती है। इसलिए देर मत कीजिए, इस वीडियो को अभी शेयर कर दीजिए क्योंकि आपका एक शेयर किसी के बहुत काम आ सकता है।